you knows me, I am a teacher, Montessori director and YouTuber. My name is Mahnaz Ahmad. Today I bring a video for Montessori kids. Let's start. Today I will telling you about introduction of letter A, B, C, D and identification of A, B, C, D sounds. Okay? चलिए आप लोगों को मैं बता रही हूँ इंट्रोडक्शन और आइडेंटिफिकेशन लेटर्स A to D. चलिए स्टार्ट करते हैं. This is a capital letter A, बड़ा A, and this one small a, छोटा A. Its sound a, a, a. और हम लोग बचपन में पढ़ते थे A4 और आजकल न्यू मॉडर्न ज़माने में साउंड से पढ़ते हैं. तो पहले मैं आपको वो तरीका बताऊंगी जो हम बचपन में पढ़ते थे. A4 एलिगेटर, A4 एंट, A4 एरो. यहाँ पे एंट को गलत कहते हैं आंट. आंट नहीं होता, आंट आंटी वाला होता है. तो ये एंट है चींटी, तो इसको एंट पढ़ेंगे. अंग्रेज़ भी इसको एंट पढ़ते हैं. A4 एलिगेटर, A4 एंट, A4 एरो और A4 एप्पल भी होता है. चलिए मैं आपको दिखाती हूँ बुक में से. ये है एप्पल्स. सेम एप्पल्स रेड कलर में और ये डिफरेंट एप्पल्स रेड एंड ग्रीन. एप्पल, एप्पल्स एक होगा तो एप्पल, बहुत सारे होंगे एप्पल्स. A4 एप्पल्स और साउंड से पढ़ेंगे इसको ए एप्पल, ए एप्पल. इसमें लिखेंगे इस तरह पेंसिल से और इस तरह. A for arm, a arm, a apple, a ant, a alligator, a ankle. I repeat. A for arm, A for apple, A for ant, A for alligator, A for ankle. और इसको हम साउंड से पढ़ेंगे. A arm, A apple, A ant, A alligator, A ankle. ये सारी चीज़ें ए से शुरू होती हैं. अब आते हैं हम लेटर बी की तरफ. कैपिटल बी, बड़ा बी, स्मॉल बी, छोटा बी. ये है ए, इसकी साउंड है इट्स साउंड ए. एंड दिस वन कैपिटल बी, बड़ा बी, स्मॉल बी, छोटा बी. इट्स साउंड ब, ब. बी फॉर बटरफ्लाई, बी फॉर बैट चमगादड़, बी फॉर बॉल गेंद, बी फॉर बॉल. अब इसको हम साउंड से पढ़ेंगे. ब बटरफ्लाई, ब बैट, ब बॉल. ब बटरफ्लाई, ब बैट, ब बॉल. बी ब इट्स साउंड ब. और लेटर बी से बैलून भी आता है, बैट, बहुत सारी चीज़ें आती हैं. अब आते हैं लेटर सी. कैपिटल सी, स्मॉल सी, कैपिटल सी, स्मॉल सी. कैपिटल मीन्स बड़ा, बड़ा सी, छोटा सी, स्मॉल सी. कैपिटल सी, बड़ा सी, स्मॉल सी, छोटा सी. इट्स साउंड ख, ख. इसकी आवाज़ है ख, ख. C for car,
C for cat, C for cup. अब साउंड से पढ़ेंगे। क कार, क कैट, क कप, क कार, क कैट, क कप. Letter C. It sound k. K. अब आते हैं लेटर डी की तरफ। कैपिटल डी, बड़ा डी, स्मॉल डी, छोटा डी। इट्स साउंड, इसकी आवाज़ है ड ड ड। डी। डी फॉर डियर, डी फॉर डोर, डी फॉर ड्रम। D for deer, D for door, D for drum. अब इसको हम साउंड से पढ़ेंगे। The deer, the deer, the door, the door, the drum, the drum, the deer, the door, the drum. हाँ तो बच्चों, मुझे उम्मीद है आप लोग को मेरी ये वीडियो भी अच्छी लगी होगी। आज मैंने आप लोग को A to D बताया और कल के वीडियो भी लेकर आऊँगी, उसमें आगे का लेटर का बताऊँगी। ठीक है, मुझे उम्मीद है आप लोग को ये पसंद आया होगा। छोटे बच्चों को, ये मॉन्टेसरी के बच्चों के लिए था। छोटे मॉन्टेसरी बच्चों को हम पढ़ाते हैं साउंड से, आवाज़ से पढ़ाते हैं, लेटर्स को भी और हुरूफ तहज्जी को भी। उर्दू में अलिफ बे पे वो भी साउंड से पढ़ाते हैं, ऐसे भी पढ़ाते हैं और उसको साउंड से भी पढ़ाते हैं। तो ये साउंड से मैंने पढ़ाया A to D। कल सेकंड लेटर से लेकर आऊँगी, E से स्टार्ट होगा। फिर कल वाली वीडियो देखिएगा कहाँ से कहाँ तक पढ़ाती हूँ मैं। इसको ये याद कीजिएगा और से देखिएगा। ये मॉन्टेसरी के बच्चों के लिए था, किंडरगार्टन के। और आखिर में मैं वही बात करती हूँ, सारे इंसानों का, सारे जानवरों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब मस्ट। और आखिर में वही बात करती हूँ, अपने दिल से, ये बड़ों के लिए भी है और बच्चों के लिए भी है, अपने दिल से हसद, तासुब, जुल्म निकाल दीजिए। ये अल्लाह ताला को बिल्कुल पसंद नहीं है और इसी में ज़्यादा पकड़ होगी। ये तीनों बुराइयां जब आप निकाल देंगे तो दूसरी बुराइयां जो है वो भी खुद ब खुद ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, अब मैं चाह रही हूँ इजाज़त, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि हमारा भी भला हो जाए। मैं इजाज़त चाह रही हूँ। अल्लाह निगहबान। टाटा, बाय बाय।